Virapapura Gatti or Hippie Island is a river island tucked between boulders, hills and river streams flowing around it. A wonderland full of beautiful views of rice paddies and Tungabhadra River, magical sunrises and sunsets, and also famous as the birthplace of Lord Hanumanji. A place loved by backpackers, campers, laid-back travelers and at the same time equally visited by religious groups in large numbers from all parts of India. So here we are with top places to visit in Hampi on the other side of Tungabhadra River. Namaste and welcome back to our channel Nomads in Love. I'm Neeta. I'm Shwetang. Bangalore se Hampi jaane ke liye humne overnight sleeper bus board ki. Bus ka naam hai Raj Travels and Transport and we booked it from Red Bus app. Bus ne hume Hampi pe Kamlapur bus stand pe drop kiya. Waha se humne liya auto till Virupaksha Temple for 200 rupees. रिवर क्रॉस करते ही कुछ दूर चलते ही आपको बहुत सारे स्कूटर्स रेंट पर दिख जाएंगे। सो गाइज हम लोग यहाँ क्रॉस करके पहुँच गए हैं हिप्पी आइलैंड की तरफ एंड दिस इज़ द प्लेस, यहाँ पे हम लोग स्कूटी एंड बाइक ले सकते हैं और यहाँ पे जितनी जल्दी आ सके इट्स गुड बिकॉज दीज ऑल गेट सोल्ड वेरी फास्ट। इस एरिया में सारे होम स्टे यहाँ से एटलीस्ट 2 to 4 किलोमीटर दूर है। यहाँ से आपको काफी सारे ऑटोज भी मिल जाएंगे बट इफ यू वॉन्ट टू रेंट अ स्कूटी और अ बाइक दिस इज द राइट प्लेस। हम लोग बुक कर रहे हैं स्कूटी क्योंकि हमारा होम स्टे यहाँ से एटलीस्ट 2.5 किलोमीटर की दूरी पे है। सो गाइज वी हैव रीच्ड आवर फर्स्ट रिजॉर्ट। दिस इज ग्रीन स्टोन रिजॉर्ट एंड इट्स जस्ट नेक्स्ट टू हनुमान हल्ली और ये रिजॉर्ट भी बहुत मस्त है। आई थिंक ये न्यू बना है। द कैफे इज ऑल्सो वेरी क्यूट, सी द कैफे। We have freshened up. Now we are going to Pampa Sarovar, just 2-3 kilometers from here. This is the parking area. और यहाँ से हनुमान जी टेम्पल भी दिखता है और वहाँ के टॉप में वी कैन हियर लॉट ऑफ पीपल स्टैंडिंग देयर एंड चैंटिंग जय श्री राम। Pampa Sarovara is one of the 5 sacred lakes in India and is named after goddess Pampa, a form of Parvati who went into deep meditation for Lord Shiva and is the same place jahan pe Shabri ne Prabhu Shri Ram ke liye saalon tak wait kiya tha. Yahan pe Pampa Devi and Shivji ka mandir bhi hai aur saath mein hai Shabri cave jahan pe wo raha karti thi. So this place is historically very important. In fact, yahan pe baith ke bhi bahut acha lagta hai. अभी यहाँ पे कुछ रेनोवेशन काम चल रहा था जो कि कुछ मंथ्स में कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट वी वेंट टू अ गॉर्जियस टेम्पल कॉल्ड गवी रंगनाथ टेम्पल। फर्स्ट देयर इज अ 5 to 10 मिनट्स ऑफ क्लाइम टिल द टेम्पल। दिस टेम्पल वाज बिल्ट इन 11th सेंचुरी। दिस इज अनडाउटेबली द मोस्ट पीसफुल टेम्पल वी हैव सीन हियर। यहाँ पानी है, यहाँ अंदर और भी कोई बहुत ही डीप गुफा है। इट्स वेरी पीसफुल इन दिस टेम्पल। All the caves inside are connected to one another. You can go inside the cave from one section and you'll come out from the another section. Even if it's very hot outside, the caves are so cool.
This is the road to the Pampa Sarovar. The view from here is just very beautiful. It is a lesser known place for the tourists, so not many people come here. You can sit here, meditate, relax. This place is absolute beauty. Next point is Adi Shakti Durga Devi Mandir, which is just few minutes away from here. ये टेम्पल के लिए एटलीस्ट 10 मिनट्स की वॉक है और गेट में आपको सबसे पहले दिखेंगे हनुमान जी. थोड़ा सा ऊपर चढ़ के मंदिर का कोर्टयार्ड दिखता है. मन्नत मांगने के लिए लोग यहाँ पे पेड़ पे इस तरह से कोकोनट बांध देते हैं. जब मन्नत पूरी हो जाती है तो उसे खोल दिया जाता है. मंदिर विजिट करने वाले लोगों को डेली यहाँ पे फ्री लंच मिलता है, जो कि मंदिर के प्रसाद के तौर पे लिया जाता है. If you'll go further up from here, you'll see a fort-like structure. उसके आगे यहाँ पे गणेश जी का और हनुमान जी का टेम्पल है और ये है वो फेमस केव जहाँ पे वानर राजा बाली ने मायावी राक्षस से लड़ाई की थी और सुग्रीव बाहर से पत्थर लगा के भाग गए थे. So this Hampi is full of caves. और ये दुर्गा माता के मंदिर के पास भी जो है यहाँ पे केव का एरिया है. It's very, very dark here. मतलब इट्स पूरा डे टाइम और यहाँ पूरा डार्क हो रहा है. नेक्स्ट हम जा रहे हैं तुंगभद्रा रिवर के पास अनेगुंडी फेरी पॉइंट. So guys, हम लोग यहाँ पहुँच गए हैं तुंगभद्रा रिवर के पास और ये अनेगुंडी फेरी पॉइंट है. और यहाँ से अगर आप बोट लेके जाते हैं तो जो स्टोन चैरिट वाली जगह है वो नियर बाय पड़ती है. अभी तो काफी धूप हो रही है, शाम को काफी अच्छा लगेगा. यहाँ पे बैठ सकते हैं, थोड़ा टाइम स्पेंड कर सकते हैं. एंड डोंगा भी चल रहे हैं ना, उनको क्या बोलते हैं, कोरेकल भी चल रहे हैं. कोरेकल भी चल रहे हैं, तो अगर आपको ये इस तरह की बोट्स प्रेफर करते हो तो आप उनमें भी जा सकते हो. ऑल्दो इट्स वेरी हॉट दिस टाइम, बट पानी के पास आके काफी अच्छा लग रहा है. नेक्स्ट हम जा रहे हैं लंच करने. इस एरिया में आपको बहुत सारे कूल कैफेज मिल जाएंगे, बट वी आर गोइंग टू वन ऑफ आवर फेवरेट कैफेज हियर. यहाँ पे कैफे के साथ साथ स्टे ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं. यू कैन स्टे इन बैम्बू रूम्स और टेंट्स हियर. दिस कैफे इज बिल्ड इन अ वेरी ब्यूटिफुल प्लेस. एंड द फूड इज जस्ट ऑसम हियर. सो गाइज, हम लोग आफ्टरनून तक अपने रिजॉर्ट आ गए थे और हमने आफ्टरनून में रिजॉर्ट में ही टाइम स्पेंड किया. यहाँ का कैफ़े भी बहुत मस्त है और यहाँ पे थोड़ी देर रिलैक्स हुए, थोड़ा बहुत स्नैक्स वगैरह लिए. शाम होने वाली है, हम लोग जा रहे हैं हनुमान जी का टेम्पल, बिकॉज दैट्स द प्लेस जहाँ से सनसेट यहाँ का सबसे ज़्यादा फेमस है. बहुत ही सुंदर दिखता है. राइड इज़ रेडी. यहाँ से आई थिंक वॉकिंग डिस्टेंस पे ही है, बट वी आर टेकिंग और स्कूटी और भी जल्दी पहुँच जाएंगे. द नेक्स्ट एंड द मोस्ट पॉपुलर स्पॉट इन दिस साइड ऑफ हम्पी इज अंजनेया हिल. दिस हिल इन हम्पी इज बिलीव टू बी द बर्थ प्लेस ऑफ लॉर्ड हनुमान एंड इट इज लोकेटेड इन द सेंटर ऑफ अनेगुड़ी एरिया. दिस प्लेस इज अ पॉपुलर स्पॉट फॉर राम एंड हनुमान भक्त and is equally loved by the photographers for its stunning sunsets and sunrises. Hamare homestay se ye walking distance pe hai, ferry point se ye around 3 kilometers ki distance pe hai. See guys, ye halfway se kitna acha aata hai backdrop mein view. Breadcrumbs pade hue hain. Wahan kaun monk baitha hai dekho. जय श्री राम.
मैडम। हाय, हेलो, जय श्री राम। हेलो, जय श्री राम। जय श्री राम। जय श्री राम। जय जय श्री राम। तो गाइज हम लोग हनुमान जी टेम्पल पहुंच गए। हमने टेम्पल विजिट भी कर लिया है। जैसे मेन है हनुमान जी की मूर्ति, उसके अलावा एक अंजना माता और बेबी हनुमान उनके साथ बैठे हैं, वो मैंने फर्स्ट टाइम देखी यहाँ पे। अभी अराउंड 6 o'clock होने वाले हैं और यहाँ पे पूरा सनसेट पीछे होगा बैकड्रॉप में, और यहाँ का सनसेट बहुत फेमस है। तो अब हम लोग नेक्स्ट जाएंगे सनसेट देखने। यहाँ से आप लोग आगे व्यू भी देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा यहाँ पे रेलिंग ऑल दैट लगा रखी है, और वहाँ से आप व्यू देख सकते हैं। टेम्पल विजिट करके अब हम सनसेट पॉइंट की तरफ जा रहे हैं। सनसेट देखने के बाद हम अपने होम स्टे गए, वहां पे डिनर किया, और नेक्स्ट मॉर्निंग यहां पे सनराइज देखने के लिए भी आए। सो इट इज अराउंड 7 AM इन द मॉर्निंग और यहाँ फुल सनराइज हो चुका है। वी आर एट हनुमान हली एट हनुमान जी टेम्पल। यहाँ टॉप में 575 सीढ़ियाँ हैं जो आपको चढ़ के आनी पड़ती हैं। वी केम नॉन स्टॉप एंड नॉन स्टॉप इट टुक अराउंड 8 minutes। यही खाएगा बेटी। स्टेयर्स पे आते जाते आपको यहाँ पे बहुत सारे मंकी एंड लंगूर दिख जाएंगे। यू कैन इवन फीड देम विद हैंड्स, दे आर वेरी पोलाइट। जस्ट बी डोंट स्केयर्ड इफ दे मेक एनी मूव, बिकॉज इन एक्चुअल दे डोंट वांट टू हार्म यू, दे जस्ट वांट टू ईट फूड। दिस इज ग्रीन स्टोन रिजॉर्ट एंड यहाँ से एकदम हनुमान जी का टेम्पल सामने दिखता है। इट्स जस्ट 2 minutes ऑफ राइडिंग एंड वॉक करके भी जा सकते हैं, 10 minutes ऑफ वॉकिंग डिस्टेंस। एंड आज हम यहाँ से चेकआउट कर रहे हैं। ड्यू टू दिस लॉन्ग वीकेंड यहाँ पे हमें बिल्कुल 2 दिन का नहीं मिला, अदरवाइज वी वुड हैव स्टेड हियर। स्टे हियर वॉज वेरी गुड, इट वॉज वेरी कम्फर्टेबल। यहाँ के रूम्स काफ़ी अच्छे हैं। कल हमने यहाँ पे बहुत मस्ती की, रात में हमने डांस किया। इनफैक्ट दे इवन अलाउड अस टू एड अवर ओन म्यूजिक एंड डांस ऑल नाइट, एंड यहाँ पे जितने सारे लोग रह रहे थे दे ऑल्सो डांस विद अस, इट वॉज रियली गुड। नेक्स्ट हमारा रिजॉर्ट सनापुर के पास है। गाइज हम लोगों ने चेक इन कर लिया है हमारे नेक्स्ट रिजॉर्ट में। दिस इज वाटरफॉल रिजॉर्ट एंड इट्स नियर टू सनापुर लेक। ये जो रूम्स हैं जहाँ पे हम स्टे कर रहे हैं, दीज आर मेड ऑफ मड्स, एंड इनके बाहर आप देख सकते हैं एक प्यारा सा स्विंग है, और यहाँ पे काफ़ी सारे बड़े बड़े ट्रीज हैं। दिस प्लेस इज वेरी इनसाइड, इट इज़ अवे फ्रॉम द मेन रोड, सो इट इज़ वेरी वेरी पीसफुल, मोर पीसफुल देन द अर्लियर वन वी वेयर स्टेइंग। And the price here is also comparatively lesser. And these all rooms are they're made of mud, and that's why they're very cool. Next, हम जा रहे हैं Tungbhadra Boating Point, जो कि ferry point से 3 kilometers के distance पे है, but it's very near to our homestay. Actually, it's near a small but beautiful cafe called River Republic Cafe. इस कैफे के अंदर से ही एक रास्ता होते हुए जाता है। यू कैन इवन गो फ्रॉम हियर और यू कैन गो फ्रॉम द आउटर साइड आल्सो। ओह गाइस, जस्ट लुक एट दिस, वाओ, ओह आर यू वंडरफुल। यहाँ आप बोटिंग कर सकते हैं। बोटमैन आपको यहाँ के रॉक्स की हिस्ट्री भी बताएंगे। He will show you the waterfall point and many formations looking like Ganesha and elephants on the rocks. Although ये point early morning and evenings के लिए बहुत ही अच्छा है, but in afternoon it's a boon.
You can enjoy in the cold water in the scorching sun by taking a dip in the river or just sitting and relaxing near it. One important point to note here is the river is at least 15 feet deep in most of the places, and it's very risky if you don't know swimming. So please don't go inside the river if you don't know swimming, or if you are alone, or if you are at night. Many vitamin D deprived people like us can even take a sun bath here. And if it feels too hot, you can always return back to the cafe and enjoy cool drinks there. The next point is Sanapu Lake, which is 4 kilometers from the ferry point. The point is gorgeous, but the way to reach here is even more beautiful. Big boulders all around and shining lake in middle is a scenery you can never forget. It is one perfect place to relax. Diving and swimming is also done here, but note that it is an unofficial activity. Water yahan bahut deep hai, and we do not suggest to do the diving without life jackets. The best place to relax here are the boulders looking over the lake. Sunrises are the bestest here, and you can also go for boating in the morning. We went for a morning pre-sunshine walk from our homestay to Sanapu Lake and watched the mesmerizing sunrise from the lake. A beautiful cafe in a walking distance from Sanapu is Blue Sky Cafe. सनापुर लेक के आसपास काफी सारे कैफेज हैं बैठने के लिए, तो हम ऐसे ही एक कैफे में आए हैं बैठने जिसका नाम है ब्लू स्काई, और यहाँ पे इनके इतने रूम्स भी हैं रहने के लिए. इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल कैफे. खाना भी हमने ऑर्डर किया था, बताते हैं कैसा है मेन्यू. तो यहाँ पे जितने भी कैफेज हैं सबका सेम ही होता है. एंड यहाँ पे जो सबसे अच्छी चीज़ है, यहाँ के पैडी फील्ड्स और इनका जो पूरा हिल्स और पैडी फील्ड्स का जो व्यू है वो रूम से ही और कैफे से ही दिखता है. ये बैकड्रॉप में इनके रूम्स हैं, और इनका जो प्राइस है अभी तो 3500 है. मे बी बिकॉज इट्स अ लॉन्ग वीकेंड सीजन टाइम है. बाकी आप इनसे पूछ के आ सकते हैं यहाँ पे. अर्ली मॉर्निंग एम्बियंस हेयर इज सिंपली डिवाइन. ग्रीन पेडी फील्ड्स और हिल्स का गॉर्जियस व्यू दिखता है अपनी सिटिंग लोकेशन से ही. लाइट म्यूजिक और सुंदर व्यू, बहुत ही मस्त पीसफुल वाइब है. दिस साइड ऑल्सो हैज मेजेस्टिक बादामी केव्स, ऑल्सो नोन एज बाली केव्स. दे आर अराउंड 150 किलोमीटर्स वन वे फ्रॉम द फेरी पॉइंट, एंड यू नीड एन एंटायर डे टू विजिट दोज केव्स. Guys, one important tip. Hampi is a very hot place, और यहाँ पर dehydration के chances बहुत ज़्यादा होते हैं. Drinks like coconut water, sugarcane juice and lassi, and snacks like banana, cucumbers and other fresh fruits help a lot. Thank you for watching, guys. We hope you liked this video. If you liked it, don't forget to share it with your friends and subscribe to our channel if you have not.